खोलना, जोड़ना। आप सबसे पहले देखिए ये मैगजीन पेज है। सबसे पहले आप मैगजीन पेज को दबाएं और मैगजीन को निकाल दें। मैगजीन निकालने के बाद में हाथ पे यहाँ मावी ध्यान दे रहे, थोड़ा सीखना भी अपने ये काल में पुश है ना। और देखो इन 3 अंगुलियों से हल्का सा पीछे की साइड पुश करें और यहाँ पे इसका केच है, इस केच पे अपने अंगूठा और मध्य की उंगली है, इससे थोड़ा नीचे की साइड पुश करें और हल्का सा आगे जाने दें, इससे पिस्टल खुल जाएगी। ठीक है, इसकी जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग को दबाओ। बैरल है, बैरल पांचवा को मतलब ये लो पिस्टल बस। अब इसको वापस जोड़ो, स्लाइड को बैरल को डालें, इस प्रकार से खोला था उसी स्थिति में वापस जोड़ते हुए चलना है। और हल्का सा पुश कर दें, मैगजीन दे।